अस्सलाम वालेकुम। अम्मी की रेसिपीज़ में आप सबको खुशामदीद। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन पुलाव। तो सबसे पहले हम यखनी तैयार करेंगे। उसमें हम डालेंगे 1.5 लीटर के करीब गर्म पानी और फिर उसके अंदर हम डालेंगे हस्ब ज़ायक़ा आप नमक ले सकते हैं। 1 चमचा ज़ीरा है, 2 चमचे जो है सौंफ और 2 चमचे साबुत धनिया, काली मिर्चें, लौंगे, बड़ी इलायची, दालचीनी और बादियान का फूल। हमने एक टुकड़ा लिया है यहाँ पे अदरक का और लहसुन का जावा लिया है हमने साबुत, छीला भी नहीं है हमने इसको, और एक मीडियम साइज़ की प्याज को आधा कट के लिया है। अब हम यहाँ पे एक साफ़ कपड़े में सफ़ेद मिर्च को आप धो लीजिए और उसके अंदर जो हम रोटी बनाएंगे अपनी, उसके अंदर हम ज़ीरा, सौंफ, साबुत धनिया और अपने तमाम जो गरम मसाला है वो हम उसके अंदर एक पोटली बना के हम पानी के अंदर इसको डाल देंगे गर्म पानी में। इस स्टेज पे हम इसमें सिर्फ जो है प्याज और नमक और अदरक शामिल करेंगे और इसको कम से कम हम 15 से 20 मिनट तक सिर्फ ऐसे ही पकाएंगे, चिकन ऐड नहीं करेंगे। और चिकन हम इसमें बाद में ऐड करेंगे जब थोड़ी सी यखनी उन तम मसालों की निकल जाएगी। भगाए लगाने के लिए हमें चिकन में के पुलाव में चाहिए अदरक, हरी मिर्च, टमाटर, प्याज और दही। यहाँ पे 15 मिनट हो गए हैं पानी को बोले हुए, हम चिकन ऐड कर देते हैं इसके अंदर और चिकन को हम कम से कम 20 से 25 मिनट पकाएंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए ताकि चिकन की यखनी अच्छी तरह से निकल सके और इसको कवर करके 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दें। हमने चावल और जावित्री ले ली है थोड़ी सी। अब हम इसके अंदर पैन के अंदर ऑयल डालेंगे और इसमें प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है क्योंकि हम ये ऊपर से नहीं डालेंगे, हम इसमें मसाला बनाएंगे पुलाव का, तो इसको हमने हल्की सी नरम कर ली है। और अब हम इसमें अदरक, हरी मिर्च और तमाम गरम मसाले जो हमने यखनी में डाले थे वो हम इसमें अलग से डालेंगे क्योंकि यखनी वाले गरम मसाले हम इसमें ऐड नहीं करेंगे, और इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। फिर इसके अंदर हम टमाटर ऐड करेंगे जो हमने चॉप किए थे। टमाटर को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। फिर इसके अंदर हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसको फिर थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे हम थोड़ी देर के लिए। हमारे चिकन को 20 से 25 मिनट हो गए हैं। अब हम इनमें से बोटियाँ अलग निकाल लेंगे और एक प्लेट में अलग से रख लेंगे। हमारा मसाला इतनी देर में रेडी हो गया है, तो अब हम इसके अंदर चिकन ऐड कर देंगे और इसको थोड़ी सी देर फ्राई करेंगे। जब चिकन थोड़ी सी फ्राई हो जाएगी तो फिर हम इसके अंदर दही शामिल कर देंगे जो हमने लिया था। 2 कप चावल हमने भिगो के रख लिए थे, कम से कम 20 मिनट के लिए हमने इनको भिगोया था। अब हम जब हमारी चिकन फ्राई हो जाएगी तो हम यखनी ऐड करने से पहले चिकन में चावल ऐड कर देंगे और उसको फिर अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। चावल अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब हमने यखनी को छान लिया था, उसमें जो चीज़ें थी उनको सबको निकाल दिया था और उसका सिर्फ पानी हम इस चिकन में ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। पानी की मिकदार इतनी होनी चाहिए, आपका चमचा कम से कम इतना डिप होना चाहिए। और टमाटर आप देख सकते हैं कि थोड़ा से नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा घुले नहीं हैं। हमने जो जायफल जावित्री ली थी उसको हमने पीस लिया है और हमने ले लिया है 1 टीस्पून केवड़ा वाटर। जब पुलाव में थोड़ा सा बॉईल आ जाएगा तो हम इस स्टेज पे इसमें जायफल जावित्री का पाउडर और केवड़ा वाटर ऐड कर देंगे और फिर इसको मिक्स कर लेंगे। चावलों में बहुत ज़ोर इस तरह से चमचा नहीं चलाएं कि चावल टूट जाएं, हल्के हल्के इनको मिक्स कर लीजिए। और फिर उसके आप जब देखें कि इसमें बॉईल आ रहा है अच्छी तरह से तो इसको कवर करके मीडियम फ्लेम पे छोड़ दीजिए। उसके बाद जब चावलों में पानी थोड़ा सा ड्राई हो जाए, इतना पानी रहना चाहिए जितना नज़र आ रहा है, तो फिर आप इसको फॉइल की मदद से या आटे से जैसे कवर करना चाहते हैं कवर करके रख दीजिए ताकि स्टीम बाहर आए। धीरे में हम फिर आटा तैयार कर लेते हैं। हमें दही चाहिए, नमक, ज़ीरा भुना कुटा और थोड़ा सा दूध उसको पतला करने के लिए। नमक अपनी हस्ब ज़रूरत जितना आपको पसंद है उतना मिला लीजिए। और धनिया और ज़ीरा पिसा हुआ ये भुना पिसा हुआ में डालिए और उसको मिक्स करके रख लें। रायता हमारा डन हो गया। तो हम अपने चावल को कम से कम 15 से 20 मिनट हमने छोड़ दिया था चूल्हे पे हल्की आंच पे,
अब हमारे चावल रेडी हो गए हैं, हमारा पुलाव रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं चावल कितने खिले खिले बने हैं। तो यहाँ हमारा पुलाव रेडी हो गया है। इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी में आप लोगों से फिर दोबारा मुलाकात होगी। अपना सब बहुत ख्याल रखिएगा मेरी तरफ से।